गाइस मैंने अपने फ्रिज के पीछे एक ऐसी चीज़ देखी है जो मुझे अंदर ही अंदर हिला के और डरा के रखी। तो अभी मैं जा रही हूँ अयान और नगमा को उठाने, तब मैं आपको बताती हूँ। अयान उठो ना, कुछ जरूरी बात करनी है। नगमा यार सोने दो ना, बहुत जरूरी काम है। उठो, आ जाओ, वाटर से ना फेस धो के आ जाओ। कितनी अच्छी सपने आ रही थी मुझे। अच्छा ठीक है, जब वाटर से अभी आ जाओ ना, मुझे एक रियल बात बतानी है तुम्हें। ठीक है, आ जाओ, चलो। फालतू का उठा दी थी। नहीं हुआ है यार, कब देखी अब यहाँ बैठ जाओ। लाइट कितनी दी गई? 3 बज रहे हैं और जब मैं अभी वॉशरूम अभी रात के 3 बज रहे हैं। मैं अभी वॉशरूम के लिए उठी थी। तो मैंने फ्रिज से ना एक डरावनी आवाज़ देखी और कुछ डरावनी सी चेहरा देखा मैंने। तुम झूठ नहीं बोल रही, सच्ची में मैं झूठ नहीं बोल रही। और मैं इतना, मुझे अंदर ही अंदर हिल गई। क्या है ये? मेरी आँख मेरी फटी की फटी रह गई और उसमें से आवाजें भी आ रही थी। डरावनी आवाज। क्या तुम मजाक कर रही हो ना? मजाक नहीं कर रही हूँ, मजाक नहीं कर रही हूँ। तुम सच में बोल रही हो? जी। ठीक है, चलो देखते हैं। मुझे तो बहुत डर लग रहा है। यहाँ पर बोलूँ ना, गाइस मैं 2 नंबर करके आ रहा है। क्या हुआ? तुम तो सही कही। रुको, मैं अयान को बुलाती हूँ। अयान, अरे कुछ आवाज आ रही है, सुनो। अरे हिल रहा है फ्रिज। अरे हिल कैसे लगे? पता नहीं, फ्रिज अचानक हिलने लगा। अरे डरावनी आवाज भी आ रही है। मुझे तो बहुत डर लग रहा है। रुको, मैं अयान को बुला के ला रही हूँ ना। मैं सुनती जब तक की आवाज। करो। ये तो गोश्त सी आवाज है। गोश्त। अबे 2-3 बार दिया ऐसा ना। ये तो देखो ना, ये पर्दा तो भी बंद था ना। मुझे मरा दे। आवाज आ रही है ना कुछ। पता है जब तुम तो वॉशरूम में थे तो है ना, वहाँ ना अरे कैसे ऐसे फ्रिज में था। पकड़ो इसको। अरे मैंने तो दिखाया है। तुम कैसे फेंका गए? पता नहीं, अचानक। अरे पता है जाना तो वो फेंका गए। अचानक फेंका गए। सही है। चक्कर ठीक है ना? तुमको क्या हो गया? मेरा सर फट रहा है। चलो लेटो तुम लोग। सर क्या? बस बंद करना। मेरा सर बहुत जोर से फट रहा है। जब से तब से मेरा सर बहुत फट रहा है। इतनी रात को तो भी तो नहीं है डॉक्टर। हाँ वो नहीं खुला है। उठो सबिया, हमें कैसे भी देखिए सिलेंडर को कम करना होगा। उठो चलो। तो
गाइस नगमा और सादिया का बहुत गंदा वाला तबीयत खराब हो गया, इसलिए हम लोग इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। बाय बाय गाइस।